गुड मॉर्निंग फ्रेंड। स्वागत है आपका एक बार फिर से सावंत वर्मा सुपर धमाका चैनल पे। जी हाँ दोस्तों, ये है हमारी कल की गेम 25 सितंबर 2019 फरीदाबाद गाजियाबाद गली दिसावर ऑल गेम के लिए दी थी दोस्तों। जोड़ी हमारी कट गई दोस्तों, नहीं आई, लेकिन दोस्तों लॉस नहीं हुआ होगा। अनकट हरूप दिया था दोस्तों, 76 पे पास है। जी हाँ दोस्तों, कल की वीडियो देख सकते हैं आप, और ये कल की है। 76 पे पास है दोस्तों, अनकट हरूप। दोस्तों गेम कटेगी नहीं, ये मेरा वादा है। कहीं ना कहीं से लॉस तो नहीं हुआ होगा मेरे भाइयों। दोस्तों महीने में 25 दिन पासिंग की गारंटी लेता हूँ मेरे भाई। जी हाँ दोस्तों, महीने में 25 दिन पासिंग की गारंटी लेता हूँ। आज कितना तारीख है मेरे भाइयों? 26 तारीख है दोस्तों। 2 दिन गेम कटी है केवल। 26 दिन में 2 दिन गेम कटी है, 24 दिन पासिंग है। पुरानी वीडियो आप देख सकते हो। 1 तारीख से अभी तक 26 दिन में दोस्तों मात्र 2 दिन गेम कटी है, बाकी डेली पासिंग है। ऐसे तो दोस्तों आज भी छक्का पास है, लेकिन मैं इसको पासिंग नहीं मानता। जोड़ी पास होती है तो पासिंग होती है। 2 दिन मात्र गेम कटी है मेरी भाइयों। आप लोगों को बोला था कल 1000 सब्सक्राइबर दे दो मेरे भाइयों, सिंगल जोड़ी ब्लास्ट दूंगा आपको। इतनी जोड़ियां नहीं दूंगा मेरे भाइयों, सिंगल सीधे के सीधे ब्लास्ट करा दूंगा। मगर दोस्तों आप लोग प्यार नहीं दे रहे हो अपना इतना। मैंने एक दिन वीडियो नहीं डाली थी, परसों के दिन सोचा था अभी वीडियो नहीं डालूंगा, कोई मतलब नहीं है वीडियो डालने का। सब्सक्राइब नहीं दे रहे हो आप लोग। तो दोस्तों मुझे एहसास हुआ कि आप लोगों का प्यार है मेरे साथ। आप लोगों का कमेंट देखा दोस्तों, व्हाट्सएप पे मैसेज देके, और कुछ सब्सक्राइब भी बढ़े। तो दोस्तों मेरे दिल ने गवाही दी कि भाई चल वीडियो बनाते हैं। भाइयों का लॉस कवर कराने में ही अपना प्रॉफिट है। आप लोग की मर्जी है दोस्तों, वीडियो को शेयर करो ना करो। चलिए दोस्तों दिखाते हैं आज की गेम, जो रहेगी फरीदाबाद गाजियाबाद गली दिसावर ऑल गेम। जी हाँ मेरे भाइयों, देख सकते हो 26 सितंबर 2019। दोस्तों शेयर किया करो वीडियो को। जितने भी ग्रुप यार दोस्त भाई जो भी हों, सभी को शेयर किया करो वीडियो को, और सब्सक्राइब करने के लिए बोला करो मेरे भाइयों, तभी जाके 1000 का टारगेट पूरा होगा मेरा। दोस्तों करा दो 1000 सब्सक्राइब। एक 1000 सब्सक्राइबर पूरे दे दो मेरे भाइयों। सीधे सीधे विलास दे के जाऊंगा सिंगल जोड़ी में। अब वादा है मेरे भाइयों। आज की 2 जोड़ी भाइयों, सिंगल जोड़ी में 2 जोड़ी हैं, 35-53। और दोस्तों 96-69। जी हाँ दोस्तों, फैमिली आप लोग बना लोगे, ये मुझे पता है दोस्तों। विद फैमिली प्ले करनी है। आज का अनकट हरूप रहेगा दोस्तों 9 अंदर बाहर। दोस्तों 1,01% लाइव होगा। चलिए दोस्तों फैमिली बना देता हूँ। कई भाई बोलते हैं सर फैमिली आप बना दीजिए करो, हमें नहीं आती। तो दोस्तों 80
85 और मेरे भाइयों 30। इसकी फैमिली है ये दोस्तों। और इसकी यहाँ दोस्तों ये इसकी। खेल लेना मेरे भाइयों दबा के, लॉस नहीं होगा। और दोस्तों एक और सिंगल जोड़ी देके जा रहा हूँ आपको विद ट्रिक, विद प्रूफ के साथ, विद प्रूफ विद ट्रिक। जी हाँ मेरे भाइयों, देख सकते हो आप रेगुलर, ये नहीं और भी आगे से चल रही है, मैंने डाली नहीं है पूरी, और भी ऊपर से चल रही है ये ट्रिक। सिंगल जोड़ी की ट्रिक है मेरे भाइयों, देके जा रहा हूँ और बता के जा रहा हूँ, जो चल रही है फरीदाबाद से। जी हाँ दोस्तों, करना क्या है, फरीदाबाद का रिजल्ट लिखना है। ये मैंने लिख रखा है मेरे भाइयों, चेक कर सकते हो आप रिजल्ट 10 की बिंदी से। तो दोस्तों करना क्या है, 10 माइनस 100 करने हैं दोस्तों। 100 में से 10 गए तो दोस्तों 90। अब 90 में दोस्तों करना क्या है, 2 प्लस करने हैं। 92 की फैमिली से 74, फरीदाबाद में 5 से मेरे भाइयों, देख सकते हो आप। अब अगले दिन दोस्तों 74 माइनस 100 बराबर 26। जी हाँ दोस्तों, प्लस 2 फिर माइनस 2, 24 की फैमिली से 74, फिर गाजियाबाद में 5 है। अगले दिन 18 माइनस 100 82। दोस्तों एक दिन प्लस एक दिन माइनस, अब डेली माइनस है, 2 करके दिया पहले। आज दोस्तों यहाँ से 1 माइनस 81। दोस्तों फरीदाबाद और गली दोनों में ब्लास्ट थी। अभी क्या करना है, 81 माइनस 100 19 माइनस 1 18। जी हाँ दोस्तों, कल सीधे के सीधे ब्लास्ट है गली में। सिंगल जोड़ी सीधे के सीधे आ रही है दोस्तों, ठोक लेना जितना मर्जी है। कल बोल के गया था सिंगल जोड़ी उड़वाऊंगा विद प्रूफ। अभी दोस्तों आज के लिए बन रही है 50 माइनस 100 50 माइनस 1 करेगा दोस्तों 49। जी हाँ 49। और दोस्तों प्लस 1 करता है तो दोस्तों 51। जी हाँ दोस्तों, ये सिंगल जोड़ी है, उड़ा देना आज दोस्तों, बोल के जा रहा हूँ दोस्तों। सिंगल यहाँ की 49 51। वैसे दोस्तों यही आएगी। जी हाँ दोस्तों, यही आएगी वैसे। ये तो सपोर्ट में देख लेना 10-5 रुपये की। तो दोस्तों इसकी बनती है 44 99 और दोस्तों 94। ये फैमिली बनती है इसकी सिंगल की। और इसकी तो आप बना ही लोगे दोस्तों, मुंडा 1 मुंडा 6 और दोस्तों 56।